हाय फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा कि कार रेसिंग गेम कैसे खेलते हैं और सबसे अच्छा और इजी और सबसे बढ़िया। तो चलिएगा, मैं आपको बताता हूँ कैसे, कहाँ से डाउनलोड करेंगे और कैसे चलाएंगे इसको। आप अपने प्ले स्टोर पर जाएंगे और प्ले स्टोर के सर्च बार में लिखेंगे रेंगिंग थंडर, RANGING, रेंगिंग थंडर आ चुका है। नीचे देखेंगे आप थंडर 2 फ्री, इस पर क्लिक करेंगे और इसे इंस्टॉल करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। ये 20 MB का, इसकी रेटिंग बहुत अच्छी, देख सकते हैं कि आपकी 4.3 लोगों ने रेटिंग दी है और इसे 10 मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया है। ये खेलने में बहुत ही इजी है और इसे कोई भी बच्चा खेल सकता है, बहुत ही अच्छा है। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे इसे खेलेंगे और इसको बहुत बढ़िया तरीके से खेल सकेंगे। डाउनलोड हो रहा है तो आपको दिखाता हूँ मैं, आप कुछ देर में डाउनलोड हो जाएगा। ये इंस्टॉलिंग हो रहा है, बस इंस्टॉलिंग होने के बाद डाउनलोड हो जाएगा। आपको मैं दिखाऊंगा कि आप कैसे इसे खेल सकते हैं। देखिए, आप डाउनलोड हो चुका है। इसे ओपन पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे। सिंगल प्लेयर पे क्लिक करेंगे, इंस्टेंट रेसिंग पे क्लिक करेंगे। देखिए, आपको मैं बताऊँ कैसे करेंगे। आपको फ़ोन द्वारा ही साइड में और साइड में करना है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर लिखा है कि ड्राफ्ट, आपको ड्राफ्ट में कब यूज़ करना है। आप देखेंगे कि नीला से जब आएगा आपको नीला से लेना होगा। तो ये जो आपकी ये देख सकते हैं साइड में जो है ये नीले की ट्रेन हो जाएगी। तो आप बूस्ट का बटन दबाते हुए आपकी कार एकदम तेजी से दौड़ेगी। जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखेंगे तो जैसे कैसे दौड़ रही है कार, बहुत तेजी से दौड़ रही है। जैसे ये खत्म हो जाएगा आपकी कार धीमी हो जाएगी और आप नीचे देख सकते हैं ये आपका रेसिंग का है। आप रेसिंग कर सकते हैं इससे। और आप इस साइड देख सकते हैं लेफ्ट साइड क्या ब्रेक का दिया था, आप ब्रेक दबा कर रेसिंग सकते हैं। इस तरह से आप अपने फोन को फोन में गेम खेलकर बहुत अच्छे से खेल सकते हैं और इसे कोई भी बच्चा खेल सकता है।